अगर ये अजीब सा बर्ड आपको कहीं दिख जाए तो आप उसके पास मत जाना, क्योंकि ये बर्ड इतना खतरनाक होता है, ये आपको कुछ ही सेकंड में हिप्नोटाइज करके मार सकता है। इसका नाम है ओपियम बर्ड, जो ज्यादातर ठंडे इलाकों में रहते हैं। ये देखने में हम इंसानों की तरह दिखते हैं, लेकिन इनकी रियलिटी रोंगटे खड़े कर देगी। दरअसल इनके पास मारने का कोई तरीका नहीं है, लेकिन इसमें इतनी पावर होती है, अगर आप इसके पास जाओगे तो आप खुद ब खुद हिप्नोटाइज होकर जमीन पर गिर जाओगे और उसके बाद ये नोच कर खा जाएगा। और अब जो भी मैंने आपको बताया वो बिल्कुल भी सच नहीं है, ये महज एक कॉस्ट्यूम है जिसे अब तक आपने वीडियोस में देखा।